Several areas in the higher reaches of Jammu and Kashmir received fresh snowfall, while rain lashed the plains. Popular tourist destinations Gulmarg, Sonmarg, and Dudhpatri experienced moderate to heavy snow. Kashmir Examiner correspondent Hamid Gul's this report. खराब मौसम के चलते आज वादी के अपर रीचेस में दिन भर बर्फबारी होती रही, जिसके नतीजे में कुपवारा, दुधपथरी, सोनमर्ग, गुलमर्ग में 1 फीट के करीब बर्फ रिकॉर्ड की गई है और वही मैदानी इलाकों में दिन भर बारिशों का सिलसिला चलता रहा। ट्रैफिक एडवाइजरी के मुताबिक रामबंद और बानेहल के बीच लैंडस्लाइड्स, मडस्लाइड्स और स्टोन्स आने की वजह से कौमी शहरा को बंद कर दिया गया है और आज अनंतनाग के कई इलाकों में यानी डूरू, वेरीनाग और कुकरनाग में तेज हवाएं आने की वजह से कई मकानों के छत गिर गए। हामिद गुल फॉर कश्मीर एग्जामिनर।